आपका मोबाइल फोन आपको बता देगा कि आपको कौन सी बीमारी है। आपने सिर्फ खांसना है और आपकी खांसी की आवाज से मोबाइल फोन डिटेक्ट कर लेगा कि आपको कौन सी बीमारी है। नाजरीन, गूगल की जानिब से एक ऐसा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का सॉफ्टवेयर बनाया गया है जो आपकी खांसी से डिटेक्ट कर सकता है कि आपको कौन सी बीमारी है। नाजरीन, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बहुत से लोगों की नौकरियां खा रही है। इससे पहले हमने देखा कि ऑनलाइन जितने भी काम होते हैं, एडिटिंग वगैरह और दूसरे जो वेबसाइट मेकिंग के काम होते हैं, उधर तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ने अपनी जगह पक्की कर ली है। लेकिन नाजरीन, अब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस डॉक्टर्स के काम में भी आ गया है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का एक सॉफ्टवेयर बनाया गया गूगल की जानिब से। नाजरीन, इस सॉफ्टवेयर में हमारी इत्तलात के मुताबिक तकरीबन 30 करोड़ लोगों का डेटा इकट्ठा किया गया। नाजरीन, ना सिर्फ 30 करोड़ लोगों का डेटा इकट्ठा किया गया, बल्कि 10 करोड़ लोगों की खांसी की आवाज को डिटेक्ट किया गया, सेव किया गया। नाजरीन, अब ये काम कैसे करेगी? ये काम ऐसे करेगी कि जब आप इसमें खांसेंगे तो वो जो 10 करोड़ किस्म की खांसी इन्होंने पहले से ही सॉफ्टवेयर